रणवीर सिंह के विरुद्ध एफडब्ल्यूआईसीई का डायरेक्टिव क्यों मिसफायर हुआ? बॉलीवुड ने रणवीर सिंह को बैन कर दिया है। इन सुर्खियों से पिछले 1.5 हफ्ते से सारी न्यूज़ चैनल्स और सारी सोशल मीडिया चैनल्स और जो कुछ भी प्रिंट मीडिया के बचे हैं और डिजिटल जो न्यूज़पेपर रिपोर्टिंग टाइप्स हैं, वो सब जगह यही खबर छाई हुई थी कि बॉलीवुड ने रणवीर सिंह को बैन कर दिया है। बिकॉज इट्स अ वेरी सेंसेशनल न्यूज़। इट इट draws our attention. रणवीर सिंह इज द सुपरस्टार ऑफ टुडे, और अगर बॉलीवुड ने उसको बैन कर दिया, अरे बॉलीवुड को तो रणवीर सिंह के पीछे भागना चाहिए। बॉलीवुड ने उसे बैन कर दिया, अरे इसके पीछे क्या साजिश है, क्या मतलब इस प्रकार की सोच जो है वो पूरी की पूरी देश में, समाज में और बॉलीवुड में एक जागरूक हो गई। और इसको इस प्रकार से देखा समाज ने कि रणवीर सिंह एक देशभक्त हीरो है, एक नया हीरो है और नॉन नेपो किड है, स्टैब्लिशमेंट को बिलोंग नहीं करता है, और उसने इतना बड़ा ब्लॉकबस्टर दे दिया है और वो आरएसएस के ऑफिस भी जाके आया हुआ है, वो मंदिर भी गया हुआ है, उसने तिलक भी धारण किया हुआ है, उसने इतनी बड़ी राष्ट्रवादी हिंदूवादी फिल्म दी है। तो ये पुराने लोग हैं, उर्दू वोट जिसको उनको नाम दिया गया, ये सारे के सारे इनके न्यस्त स्वार्थ हैं। ये तीनों खानों ने मिलके फरहान अख्तर के कंधे पर रखकर ये बंदूक चलाई है। इस प्रकार से जो मीडिया है और जो समाज है, और समाज ने तो हमेशा से ही फिल्म उद्योग को कभी भी सही पर्सपेक्टिव से कभी देखा ही नहीं है। फिल्म उद्योग इतना सीरियस काम है और इतनी ईमानदारी के साथ किया जाता है और उसमें इतनी मेहनत लगती है, इतनी उसके अंदर इतना ज़्यादा साहस लगता है कि मैं कह सकता हूँ कि इंडियन आर्मी के बाद अगर कोई भी ऐसा उद्योग होगा जिसके अंदर इंडियन आर्मी जैसा डिसिप्लिन होएगा और साहस होगा, वो है भारतीय फिल्म उद्योग। अगर डायरेक्टर बोल देगा कि कल मुझे यहाँ पर ये चाहिए, एक नदी है और मुझे सीन लेना है और इसके ऊपर मुझे पुल चाहिए, तो सुबह तक वो पुल बना हुआ मिलेगा। ये काम या तो इंडियन आर्मी कर सकती है या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री कर सकती है, लेकिन समाज ने कभी भी फिल्म इंडस्ट्री को उस सीरियसनेस से कभी देखा ही नहीं। बहरहाल, इस रणवीर सिंह को बैन हुआ कांड के माध्यम से कम पूरे देश को एफडब्ल्यूआईसीई और सिंटा का पता तो चला। कम से कम ये दो नाम ये भारतीय जनमानस में गए कि कोई संस्था है जो वर्कर्स की संस्था है, 48 एसोसिएशन जिसकी मेंबर्स हैं, और फिल्म से जुड़े हुए जितने भी विभिन्न कार्य हैं, उनको जो कार्य करता है वो उसके सदस्य हैं, वो उनकी यूनियन है, एक ट्रेड यूनियन है। फिल्म उद्योग एक ऑर्गेनाइज्ड इंडस्ट्री है। ये समाज को पहली बार इस एपिसोड के बाद ज्ञात हुआ। इसके लिए हमें इस एपिसोड का धन्यवाद करना चाहिए, लेकिन इसमें क्या कमियां रह गई और किसके लिए ये मिसफायर हुआ, इस पर अगर थोड़ा सा विचार कर लिया जाए तो कुछ बुरा नहीं होगा। सबसे पहले जो कंप्लेन का संज्ञान लिया गया, वो कंप्लेन फरहान अख्तर द्वारा लॉन्च की गई। फरहान अख्तर जी ने वो कंप्लेन लॉन्च की पहले गिल्ड में, जहां उनको आदेश मिला कि आप जाकर
ये मामला कोर्ट में सेटल कर लीजिए। और मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि गिल्ड वो प्रोड्यूसर्स की संस्था है, वो क्लब है, जैसे जिमखाना क्लब होता था जो अब टूट रहा है दिल्ली में, जहाँ पर लिखा हुआ था सो एंड सो एंड सो एंड सो नॉट अलाउड। सो उसी तरह की संस्था है गिल्ड, जहाँ की लाख रुपए की सालाना फीस है, जो फरहान अख्तर एज ए मेंबर ऑफ गिल्ड भर रहे हैं। और इतनी फीस भरने के बाद में उनको गिल्ड से ये जवाब मिलता है कि आप कोर्ट में चले जाइए, एसोसिएशन इज नॉट एबल टू डू एनीथिंग। तब वो फेडरेशन ऑफ वेस्टर्न इंडिया सिने एम्प्लॉयज, या उससे पहले भी इंडियन फिल्म एंड टेलीविजन डायरेक्टर्स एसोसिएशन, इसके पास जाते हैं। अब ये इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि फरहान अख्तर एक डायरेक्टर है, और वो फिल्म डायरेक्टर एसोसिएशन के पास अपनी कंप्लेन लेके जा सकते हैं, मगर ओनली एज ए डायरेक्टर। ये जो कंप्लेन लॉन्च की गई 45 करोड़ की, ये एक डायरेक्टर की कंप्लेन नहीं है, ये एक प्रोड्यूसर की कंप्लेन है कि मैंने प्री प्रोडक्शन पे ये खर्चा किया। तो जो इंडियन फिल्म एंड टेलीविजन डायरेक्टर्स एसोसिएशन है, वो केवल एक डायरेक्टर की ग्रीवियंसेस का संज्ञान ले सकती है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने फरहान अख्तर के एक डबल रोल के कारण, उनके व्यक्तित्व के दो पक्ष होने के कारण एक कंफ्यूजन हो गया कि वो एज ए डायरेक्टर उनकी कंप्लेन लॉन्च हुई, मगर जो कंप्लेन है वो एज ए प्रोड्यूसर है। और यहाँ पर एक डिफेक्ट आ जाता है इस पूरे संज्ञान के अंदर। या तो इसका एक तरीका ये हो सकता था कि जितने भी यूनिट मेंबर हैं डॉन 3 के फरहान अख्तर एज ए डायरेक्टर, उसके अलावा द डीओपी, फिर द साउंड रिकॉर्डिस्ट, अदर टेक्नीशियंस, स्पॉट बॉय, ये जितने भी लोग थे, इन सबके एमओयू होंगे, इन सबको पेमेंटें हो रही होंगी। अगर शूटिंग की शेड्यूल होती तो वो पेमेंट उनको मिल रही होती, तो उनके बिहाफ पे ये कंप्लेन की जा सकती थी, तब इसका रूप अलग होता। लेकिन इस रूप में ये की नहीं गई। तो इस कारण से ये जो था पूरा प्रकरण, ये अंततः 8 दिन के बाद फेडरेशन अपना निर्णय वापस लेने के लिए मजबूर हुई। और इसके अतिरिक्त जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि जो कलाकारों की संस्था है सिंटा, वो भी FWICE की एक सदस्य है। और जहां एक और रणवीर सिंह जैसे सुपरस्टार सिंटा के मेंबर हैं, वहीं दूसरी ओर जो एक्टर अभी अपकमिंग हैं, या जो स्ट्रगलिंग एक्टर्स हैं, या जो कभी बड़े एक्टर थे लेकिन आज उनका इतना अच्छा समय नहीं चल रहा, इस प्रकार के भी एक्टर्स सिंटा के मेंबर्स हैं। और ये एक्टर्स भी काम कर रहे हैं इंडस्ट्री के अंदर। तो रणवीर सिंह तो अपना हक मांगने के लिए या अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए कोर्ट में जा सकते हैं, एडवोकेट को फीस दे सकते हैं, कोर्ट फी भर सकते हैं, सब कर सकते हैं। लेकिन उनका क्या होगा जो कि कमजोर एक्टर हैं, जो कि अभी उतने शक्तिशाली नहीं हैं, शायद कभी रहे थे लेकिन अभी नहीं है, या अभी अपकमिंग है, इसके लिए नहीं है। तो ये जो संस्था है ये भी FWICE की सदस्य है। तो यहाँ पे एक पॉइंट ओवरलुक हुआ कि जब ये इफ्डा से FWICA में गया, तो उस टाइम पे सिंटा को भी लूप में ले लिया जाना चाहिए था। अगर ऐसा हो जाता तो ये स्थिति खड़ी नहीं होती।